अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अपने डिस्ट्रिक्ट, अपने घर के पास, अपने तहसील के अंदर जॉब हासिल करने का सुनहरी मौका, और वो भी रेगुलर बेसिस के ऊपर पंजाब पुलिस के अंदर कुछ जॉब्स अनाउंस हुई हैं, जिसके बारे में मैं आज आपको एक गाइड करूंगा कि इसका अप्लाई का तरीक़ेकार क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, और किस डिस्ट्रिक्ट या तहसील के अंदर कितनी कितनी सीट्स अवेलेबल हैं, कौन सी ख़वातीन मेरिट के लिए हैं, अक़लियती कोटे के ऊपर हैं या ओपन मेरिट के लिए हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और इसके अंदर आपने स्टेप बाय स्टेप चलना है, कोई भी चीज़ आपने मिस नहीं करनी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि दोस्तों, ये इश्तिहार के अंदर जो जॉब्स अनाउंस हुई हैं वो है सीनियर स्टेशन असिस्टेंट के लिए पोस्ट हैं, और पुलिस स्टेशन असिस्टेंट के लिए, मींस के एसएसए और पीएसए पंजाब पुलिस के अंदर ये जॉब्स अनाउंस हुई हैं, जिसके लिए हम बात करते हैं कि ये तमाम जॉब्स रेगुलर बेसिस के ऊपर है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये आर्जी तौर पर रखा जा रहा है, बट इनको मुस्तकबिल के अंदर इनको परमानेंट कर दिया जाएगा, मींस के रेगुलर कर दिया जाएगा। इसके अंदर अगर सबसे पहले हम देख लेते हैं ब्राइस सीनियर स्टेशन असिस्टेंट के लिए। सबसे पहले इसके लिए एज की अगर हम बात करें तो 18 से 25 साल तक मर्द और औरत जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और उसके लिए जहां पर वो अप्लाई करना चाह रहा है, मींस के मुतलका डिस्ट्रिक्ट का डोमिसाइल उसका होना लाजमी है, वो अपने ही डिस्ट्रिक्ट के अंदर अप्लाई कर सकता है। और शनाख्ती कार्ड उसके पास ओरिजिनल होना चाहिए, और शनाख्ती कार्ड उसके पास वैलिड होना चाहिए, एक्सपायर्ड शनाख्ती कार्ड नहीं चलेगा। ठीक हो गया। एज की लिमिट की मैंने जैसे आपको बता दिया। अब हम बात करते हैं इसकी क्वालिफिकेशन की। तो इसके लिए इंटरमीडिएट इसकी बेसिक रिक्वायरमेंट है, जो कि आपके पास आईसीएस हो, कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड हो, और अगर किसी की एक्स्ट्रा डिग्री होगी, हायर क्वालिफिकेशन होगी, तो उसको तरजीह दी जाएगी, उसको प्रेफरेंस दी जाएगी। तजर्बा का इसकी अगर बात करें एक्सपीरियंस की, तो दोस्तों 3 साल का मुतलका शोबे के अंदर आपका तजर्बा होगा तो इसका आपको बेनिफिट होगा, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो आ जाता है वो है पुलिस असिस्टेंट स्टेशन का, जो है इसकी एज लिमिट की अगर हम बात करें तो 18 से 25 साल तक इसकी एज लिमिट रखी गई है। और उसके लिए अगर हम बात करें कि मुत्तलका ज़िले का सकनूती मीन्स के डोमिसाइल होना और शनाख्ती कार्ड का हामिल होना ज़रूरी है। मीन्स कि आप जिस जगह पर अप्लाई कर रहे हैं, आप मुत्तलका डिस्ट्रिक्ट के अलावा कहीं और पे अप्लाई नहीं कर सकते। एक चीज़ तो ये। दूसरा ये है कि आपके पास वैलिड सीएनआईसी होना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर इसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसके लिए इंटरमीडिएट कंप्यूटर साइंस मींस के आईसीएस के अंदर होना चाहिए, और किसी मंजूर शुदा अदारे से कंप्यूटर सर्टिफिकेशन उसने की हो, मींस के उसको एमएस ऑफिस वगैरह यूज करना आता हो। अगर उसने बीएससी या बीए या एमएससी वगैरह की हुई है, मींस कि उसकी एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन है, आईसीएस से अबव है, इंटरमीडिएट से ज़्यादा क्वालिफिकेशन है, तो उस शख्स को तरजीह दी जाएगी। टाइपिंग स्पीड की अगर हम बात करें तो इसमें इंग्लिश टाइपिंग स्पीड जो है वो 35 वर्ड्स पर मिनट रिक्वायर्ड है, जबकि उर्दू के लिए 25 वर्ड्स पर मिनट दरकार है। अब मैं इसके बता देता हूं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि वीडियो को आपने एंड तक देखना है। मैं इसके अंदर आपको प्रॉपर गाइड करूंगा कि इसका अप्लाई का तरीक़ेकार क्या है, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर कितनी कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपने सबसे पहले ख्वाहिशमंद अफराद जो हैं उन्होंने www.punjabpolice.gov.pk की वेबसाइट पर जाकर अपना फॉर्म फिल करना है। सर्टिफिकेट अपने तमाम अपलोड करने हैं, मींस के डिग्री, क्वालिफिकेशन, और उसके बाद अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, जो आपका तजर्बे का सर्टिफिकेट है वो, अपना आईडी कार्ड, डोमिसाइल वगैरह, और साथ आपने 2500 की जो फ़ी है वो इनके अकाउंट में जमा करवा कर उसकी फ़ीस की रसीद भी आपने अपलोड करनी है। ठीक हो गया। उसके बाद दोस्तों इसके लिए हम बताते चलें कि इसके लिए अप्लाई के तरीक़ेकार के बाद इसका टाइपिंग टेस्ट भी होगा। तमाम चीज़ें आपने अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लेनी है। इसका टेस्ट रिटन टेस्ट भी होगा। अब हम चलते हैं कि इसके अप्लाई के लिए कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर हम मतलब कि यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर हम जिला और डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो एसएसए और पीएसए के लिए, अब अटक के लिए, बहावल नगर के लिए, आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। जैसा कि मैं बहुत ही आराम से स्लो वीडियो बना रहा हूं ताकि आपको आपकी तसल्ली के लिए आपको ये इजी वे में मिल जाए। बहावल नगर के लिए भी हैं, बहावलपुर के लिए भी हैं, भक्कर के लिए भी हैं, चकवाल के लिए भी हैं, चिन्योट के लिए भी हैं। डीजी खान में पीएसए और एसएसए की सीट्स हैं। फैसलाबाद, गुजरावाला गुजरात, हाफिजाबाद, झंग, जेहलम, कसूर, खानेवाल, खुशाब, लाहौर, लिया, लोधरा, मंडी बहाउद्दीन, मियांवाली, मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, ननकाना, नारोवाल, उकाड़ा, पाकपतन, रहीमिया खान, राजनपुर, रावलपिंडी, साहिवाल, सरगोदा, शेखुपुरा, सियालकोट, टोबा टैक्सिन, विहाड़ी। इन सब के लिए अगर मैं आपको बताता चलूं तो ऑलमोस्ट एसएसए के लिए हमें इन्होंने सीट रखी हुई हैं। स्टेशन असिस्टेंट के लिए 940
और जबकि PSA के लिए रखी हुई हैं 122 सीट्स की टोटल अनाउंस की गई हैं, जिसमें हम अपने डिस्ट्रिक्ट के अंदर या अपने तहसील के अंदर ही अप्लाई कर सकते हैं। और अप्लाई करने के लिए आपने पंजाब पुलिस की वेबसाइट के ऊपर चले जाना है। जैसे ही आप यहाँ पर जाएंगे, या आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों जॉब्स के बारे में डिटेल है। मीन्स कि अगर हम यहाँ पे जाएंगे, व्यू डिटेल पे जाएंगे, व्यू डिटेल पे जाने के बाद यहाँ पर जाकर हम इनकी जॉब की जो एडवर्टाइजमेंट है वो डाउनलोड कर सकते हैं। अगर हमने अप्लाई करना है, सिंपल ये हदायत आपने तमाम पढ़ लेनी है। पढ़ने के बाद आपने अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करना है और वहाँ पर आपका अप्लाई हो जाएगा। दोस्तों, उम्मीद है मेरी ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक लोगों के लिए बेहतरीन रही होगी। तो मिलते हैं हम नई वीडियो में, नई एडवर्टाइजमेंट, नई रिसर्च के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।